देखो यहाँ पर जानवर भी हैं, कितने सारे जानवर यहाँ पर। वाह, यहाँ देखो कितनी प्यारी गायें और मुर्गी भी है यहाँ पर, घोड़ा, शेर, ऊंट। ये देखो, और अरे एक तो वो देखो पेड़ पर कैसे बैठा हुआ है तेंदुआ। ये तेंदुआ पेड़ पर कैसे बैठा है देखो। अरे रे, ये तो बहुत प्यारा जंगल है, जंगल तो बहुत अच्छा है। ये देखो सभी जानवर कितने आराम से यहाँ पर हैं। चलो अब हम चलते हैं। चलो ट्रैक्टर वाले भैया, इस ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं हम, और इस पहिए को भी रख लेते हैं हम। इसे अपनी दुकान में ले चलना, देखते हैं शायद ये किसी आपके गाड़ी का होगा, और इन गाड़ियों को भी लेके चलते हैं। चलो भैया, इस कार को भी ले चलो। अरे इसका पहिया अभी ठीक नहीं हुआ। इसका पहिया ठीक नहीं हुआ, ये ऐसे नहीं चलेगी। नहीं, इसको मैं अपने गैराज में जाके ठीक करा दूंगा। आप इसके गैरेज में इसे ठीक कराओगे? तो चलो इसे आप अपने ट्रैक्टर पे रख लो। ये ऐसे नहीं रखी जाएगी, पहले यहाँ से पहिए को हटाओ। ठीक है। अब इसको कार को यहाँ पर रखो। चलो हमने ये पहिए को रख दिए, अब हम इसको भी रख देते हैं इधर। चलो ये देखो कार को तो इसने ट्रैली और ट्रैक्टर पे लाद लिया। अब इस बड़े पहिए को भी देखते हैं हम, ये किस चीज़ का है इतना बड़ा पहिया। और ये देखो ट्रैक्टर ने कार को ले लिया। ये देखो कितना प्यारा ट्रैक्टर है, ये तो बहुत अच्छा ट्रैक्टर है। चलो चलो अब देखते हैं ये ट्रैक्टर इस पे चढ़ जाएगा या नहीं। ये देखो, ये ट्रैक्टर तो बहुत आराम से चढ़ रहा है। ये देखो, ये तो लड्डू का ट्रैक्टर तो बहुत अच्छा है। वाह, लड्डू आराम से लेके चलना। ट्रैक्टर फंस गया। ये देखो, ये ट्रैक्टर कितने आराम से उतर गया इस कार को लेके। अरे रुको रुको ट्रैक्टर वाले भैया रुको, आपका पहिया गिर गया है, आप उस पहिए को लेकर आओ पहले। ये देखो इतना बड़ा पहिया ये गिर गया है, ये किस चीज़ का है इतना बड़ा पहिया? पता नहीं। चलो भाई, ये पहिया तो बहुत भारी है। ये देखो, वाह, ये आ चुका है मेरा गैराज। आपका गैराज आ गया? अरे वाह, ये देखो, ये तो लड्डू का गैराज है। वाह, यहाँ पर तो बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। ये देखो, यहाँ पर तो बहुत बड़ी कार भी है और हेलीकॉप्टर भी है। और चलो अब इसको हम उतारते हैं। भैया आप इस गाड़ी को भी ठीक कर देना, और देखते हैं ये बड़ा पहिया किसका है। अरे ये कार का नहीं है। चलो ये पहिया भी उतार दिया, और इस कार को ठीक कर देना भैया ठीक से। ये कार तो बहुत प्यारी है। और ये ट्रैक्टर का पहिया, ये ट्रैक्टर का पहिया है क्या, या किसी ट्रक का पहिया है? ये ट्रैक्टर का है। ये ट्रैक्टर का पहिया, ये कौन से ट्रैक्टर का है? ये कौन से ट्रैक्टर का है? ये इस वाले ट्रैक्टर का है। अरे ये तो इस वाले ट्रैक्टर का पहिया है। आप इसे ठीक कर देना, ठीक है? ठीक है। आपके पास बहुत सारी गाड़ियाँ आई है ठीक करने के लिए। हाँ। ये क्या है? ये घोड़ा है। ये घोड़ा है। ये देखो, ये लड्डू का तो बहुत प्यारा गैरेज है भाई, बहुत बढ़िया। ये एक ट्रैक्टर है, ये देखो यहाँ पर एक ट्रैक्टर ट्रैली एक और है, और ये डंपर है। ये और खेलने के लिए बहुत सारे खिलौने भी हैं यहाँ पर। तो इधर ये बहुत प्यारी सी कार है जो मैंने अपने गैराज में बनाई थी। ये आपने बनाई है? वाह, ये तो बहुत प्यारी कार है। ये तो टार्जन है, टार्जन। ये तो बहुत प्यारी कार बनाई है आपने तो। ये देखो बच्चों, ये कितनी प्यारी गाड़ी है। ये देखो, इसमें तो अलग अलग किस्म की चीज़ें लगी हुई है। ये तो बहुत अच्छी कार बनाई है आपने।
ये चलती भी है? हाँ ये देखो, मैं आपको चला के दिखाता हूँ। बस ये बटन है। अरे अभी अरे ये तो म्यूजिक वाली गाड़ी है। ये देखो, ये तो कितनी अच्छी गाड़ी है। ये देखो, ये अपने आप मुड़ भी जाती है। ये देखो, ये म्यूजिक वाली कार है और लाइट वाली कार है। ये तो लड्डू आपने बहुत अच्छी कार बनाई है।